हमारे टाइपराइटर जिंदगी भर वहां बैठ करके उन्होंने न जाने कितने लोगों की परेशानियों वाली, दुख दर्द वाली दरखास्तें लिखी होंगी, नौकरी वाली दरखास्तें लिखी होंगी, और उन्हीं के साथ मुसीबत आ गई। मैं उस नौजवान पत्रकार का भी धन्यवाद दूंगा कि अगर वो तस्वीर न खींचता और वो तस्वीर अगर इस तरीके से मीडिया में ना आती और हम लोगों तक जानकारी में ना आती, मैं उसके लिए अपने ऑफिस के भी अधिकारियों का धन्यवाद दूंगा कि उन्होंने समय पर हमें जानकारी दी, समय पर निर्णय लिया, और जितना उनका नुकसान हुआ था, सम्मान को ठेस पहुंची थी, कम से कम कोशिश की है। सामान तो वापस आ गया है, लेकिन जो उनके सम्मान को ठेस पहुंची थी उसकी कोशिश की है कि थोड़ी बहुत हम लोगों ने भरपाई की है। क्योंकि अमीर गरीब कोई भी हो, सम्मान सबका बराबर है, और नौकरी करने वाले, ऊंचे पद पे बैठे वाले, उन्हें किसी ने अधिकार नहीं दिया है कि किसी के खिलाफ कार्रवाई कर दें या इतना अपमानित करें। मैं जब उनसे मिल रहा था उससे पहले मैंने चीफ सेक्रेटरी साहब से कहा कि ऐसे बहुत सारे लोग हैं, सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस भी हैं कि जो फुटपाथ पे या क्या बोलेंगे उनको, पेमेंट करने वाले दुकान कारोबार करते हैं, उनके लिए कोई ना कोई पॉलिसी जरूर बनानी चाहिए हम लोग कि उनके कामकाज उनको कैसे और बढ़ावा दे सकें। मैं इसलिए इससे हालांकि ये सब लोग आए हैं, खुशी की बात है, मुख्यमंत्री आवास में आए हैं, मैं इन सबका स्वागत करता हूं, धन्यवाद देता हूं। मैडम गाड़ी में वो बोल दिया होती है। एक मिनट जा यार मैडम।